बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हूं मोहम्मद उमैर वहीद और आप देख रहे हैं हाउ टू एनिमल्स यूट्यूब चैनल। और आज की जो सी वीडियो है बहुत ही स्पेशल है, लुसन के ऊपर है और मेरे साथ मौजूद है नुमान भाई। नुमान भाई कैसे हैं? ठीक है, ठीक ठाक। अच्छा नुमान भाई, इस वक्त काफ़ी जो सी है डिमांड है लुसन की, तो उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल वगैरह दे दें आवाम को। सर माशाल्लाह भाई जान, तकरीबन हर बंदे नूं पता वा कि सदियां दी रवायत भी बिल्कुल दी भी जानवर मझां गावां हर जानवर खांदा है। बिल्कुल, ते साडे को ते बड़ी डिमांड सी इहदी लुसन दी। बिल्कुल ऐसे ही है, असीं माशाल्लाह कोशिश ते पहले करदे रहे हां, लेकिन पिछले साल भी एक्सपैरिमेंट कीते लेकिन लाटां दीआं लाटां जाया होईआं ने साडीआं। ऐसे ही है, लेकिन साडे को बनिया नहीं। बिल्कुल, लेकिन वो कहते हैं ना कि बंदा करता रहे काम शाम तो कामयाब हो ही जाता है एंड पे। लेकिन हाँ अल्लाह पाक का शुक्र, अल्लाह पाक ने करम किया, लेकिन ए लाटा जी इस तो पहले जी जड़िया कराची गई ने। बिल्कुल वो ताड़े कोल ही है वीडियो, बिल्कुल वो भी वीडियो मैं साथ ऐड कर दूंगा, और जहाँ पे हमारी मशीन लगी थी उसकी वीडियो भी मैं साथ साथ चला दूंगा। और अब लुसन की तरफ आते हैं नुमान भाई, लुसन का थोड़ा सा बताइएगा ज़रा। ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ ਉਦਾਂ ਦੀਆਂ ਜੀ ਕਿ ਵੈਰਾਈਟੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਸੌਦਾ ਵੇਚਣਾ ਤੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਕੇ ਵੇਚਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਲਫਾ ਅਲਫਾ ਨਾ ਇੱਕ ਚੱਲ ਗਿਆ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸਮਾਂ ਨੇ ਲੁਸਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਇੱਕ ਘਾਹ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਪਿਓਰ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਵਾਲਾ ਫੁੱਲ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਲੁਸਨ ਵੀ ਲੱਗਦਾ। ਮੈਂ ਕਾਸ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਬੀਆਂ 'ਚ ਫਰਕ ਆ ਸਕਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਭੀ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਜੋਨ ਸਾ ਬੀ ਹੈ ਇਹ 5 ਸਾਲ ਕੇ ਲਈ ਚਲਤਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੇ ਖਰਚਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਕੋ ਠੇਕੇ ਤੇ ਲਈਏ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਿਆ ਤੇ ਚੰਗੀ ਦਿੱਤੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਫਸਲ ਵੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਹੋਈ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਾਈਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਸਟਾਕ ਸਾਡਾ ਆਇਆ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਦੇਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੇ ਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਭਾਈ ਇਹਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬਤਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲੂਸਨ ਕੀ ਜੋਂਜੀ ਹੈ ਬਤਾ ਦਿਖਾ ਦੇ। ਕੀ ਚੀਜ਼? ਇਹ ਦੋ ਇਹਦੇ ਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਹੁਣ ਨੀਚੋਂ ਗ੍ਰੀਨ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਭਾਈ, ਰੱਖੀ ਜਾਓ। ਬਿਲਕੁਲ ਗ੍ਰੀਨ ਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਆ ਜਾਓ ਇਹ ਥੱਲੇ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਨੁਮਾਨ ਭਾਈ, ਇਹ ਤੋਂ ਬੰਡਲ ਕੀ ਸੂਰਤ ਮੇ ਹੈ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਕ੍ਰਸ਼ਿੰਗ ਮੇ ਲੈਣਾ ਚਾਹੇ ਤੋ ਉਸਕਾ ਵੀ ਥੋੜਾ ਸਾ ਬਤਾ ਦੇ। ਅੱਛਾ ਕ੍ਰਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਇਹ ਕ੍ਰਸ਼ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਇੱਡੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਿੱਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਡਸਟ ਕਹਿ ਲੈ, ਡਸਟ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਕੇ ਜੀ 10% ਜਾਂ 12% ਜਾਂ 15% ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ਰ, ਹਾਂ ਉਹ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਘਾਹ ਆਉਂਦਾ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੀ ਦੂਸਰੀ ਤੀਸਰੀ ਫਸਲ 'ਚ ਜਾ ਕੇ। ਐਸੇ ਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਉਸ ਘਾਹ ਨੇ ਨਿਕਲਣਾ ਹੀ ਨਿਕਲਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਉੱਤੋਂ ਚੱਕੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਮਾਲ, ਇਹ ਹੁਣ ਮਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਓਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਰ ਘਾਹ ਆਏਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਘਾਹ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਖਰਚੇ ਨੇ। ਐਸੇ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕ੍ਰਸ਼ ਵਾਲਾ ਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਇਹਦੀ ਪੱਤੀ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਡੰਡੀ ਹੈ, ਡੰਡੀ ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਪੱਤੀ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਊਡਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਕ੍ਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਡੰਡੀ ਲੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪੱਤੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪੱਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਐਸੇ ਹੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਤੇ ਪੱਤੀ ਨੂੰ ਲੈਦਾ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ 'ਚ ਭਿਓ ਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਵੈਸੇ ਉਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵਜ਼ਨ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਕਸਟਮਰ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ, ਕਸਟਮਰ ਜਦੋਂ ਪਾਉਂਦਾ ਵਾ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਜਾਨਵਰ ਅਸਲ ਸਾਰਾ ਇਹਦਾ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰ ਪੱਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਇਹਦੀ ਸੀ ਪੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਮਾਲ, ਉਹ ਫਿਰ ਮਾਲ ਜ਼ਾਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਲ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਉਹ ਵੀ ਵਿਚਾਰੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੰਪਲੇਨਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਈ ਮਿੱਟੀ ਬੜੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਸ਼ ਨਾ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੰਡ ਲਵੋ। ਔਰ ਬੰਡਲ ਮੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਸਾਜ ਹੀ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਬੰਡਲ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਵਾ, ਖਾਣਾ ਤਾਂ ਜਾਨਵਰ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਇੱਦਾਂ ਜਦੋਂ ਚੁੱਕਣਾ ਵਾ ਬੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਬੰਡਲ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਹੱਥ ਨਾਲ ਵੀ ਤੋੜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੇ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਅਨੁਮਾਨ ਭਾਈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੰਡਲ ਕੇ ਵੇਟ ਕੀ ਤਰਫ ਆਤੇ ਹੈ, ਬੰਡਲ ਕਾ ਵੇਟ ਕਿਤਨਾ ਹੈ? ਔਰ ਵੇਟ ਇੱਕ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ 14 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ 15 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ 16 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ 13 ਕਿਲੋ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਏ ਇਸ ਬੰਡਲ ਕਾ ਜੋ ਸਭ ਮਨ ਕਾ ਕਿਆ ਰੇਟ ਸ਼ੇਟ ਹੈ? ਇਹ ਅਗਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਾਈਏ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਿਕਸਿੰਗ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵੇਚੀ ਜਾਂਦਾ ਉਹ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੋਗ ਨਾ ਵੇਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸੌਦਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਰੇਟ ਮਿਲੇਗਾ 250 ਰੁਪਏ।
अगर कोई ज्यादा मकदार में उठाए तो कोई फाइनली मिलेगा 2200 रुपया, कार्गो अगले भी होएगी, ठीक होगा, ठीक है। 2200 रुपए तो थले असी 1 रुपया भी जेड़ा ना ओदी भी गुंजाइश नहीं है। और बिल्कुल हमारी ऑलरेडी जोन से कस्टमर वगैरह लगे हुए हैं वहाँ पे भी माल वगैरह जा रहा है, तो यही रेट पे हम दे रहे हैं आगे। जिन्हों ज्यादा चाहिए वह मिसाल तौर पर कोशिश करे, अगर साढ़े को आना चाहता तो आके देख के लगे। बिल्कुल लोकेशन लोकेशन शेयर कर दें। लोकेशन साड़ी जिहड़ी गोदाम की है वह हैगी है पाक पत्थर रोड, पहले मंडी जिथे लग रही थी, बिल्कुल जिथे नवीं मंडियां साड़ियां आंदियां पईआं ने, पाक पत्थर रोड बाबा फरीद शकर गाय रहमतुल्ला दरबार तो समझ लो 30 किलोमीटर पिछे ही है, ठीक है, साहिवाल तो 3 किलोमीटर दूर है, यानी कि पाक पत्थर बाईपास जो है उससे आगे है तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर आगे होगा। नवीं मंडियां के बिल्कुल सामने है, लोकेशन है, गोदाम है, इतने पिछे भी असं माशाल्लाह लहसुन बीजा हुआ, ठीक है, ठीक है। उस अलावा जिते असं 92 वाली साइड जिते असं बेचते पे, बिल्कुल ऐसे ही है वो जगह वा, उतो असं फिर कटाई भी विखावे अगली वीडियो के बीच, नहीं वो इसी वीडियो के अंदर ऐड होगी, बहुत खुशी हो जहाँ पे आप बोल रहे हैं ऊपर कटाई वगैरह वाली वीडियो जो वो ऐड कर दूंगा मैं। और माल जिन्ना भी चाहिए खुला, बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह जी, जिन्नू जिन्ना चाहिए टना के हिसाब ना भी जिन्ना चाहिए मिलेगा, ठीक हो गया, ठीक है। और कम से कम ऑर्डर कितना उठा सकते हैं? देखो जी इतों मैं एक मन भी किसी को भेजना ना मैल कोई, बिल्कुल इतों मोटरसाइकिल से नहीं जाना क्योंकि 3 कट्ठा असं कट धोने, ठीक है, असं हूँ अच्छ गड्डी भर के लियाए हैं ना उतों जी, असी गड्डी उतों भरी है तो भरी का वजन कर लिया जी, अच्छ खाली का कर लेना सूँ पता सा कि स्टॉक आ गया, बिल्कुल ऐसे ही है। इदा ही असी जो कोई गड्डी लोड कर दी है अगले ने किसी को 2 टन चाहिए, 2 टन चाहिए, 5 टन चाहिए, असी गड्डी लोड करनी है, ठीक है, वह वजन करा लेना खाली का भी तो बाद भरी का भी। नहीं यहाँ पे मेरा ये सवाल था कि कम से कम ऑर्डर कितना उठा सकते हैं, क्योंकि छोटे फार्मर भी हैं उनको भी जरूरत होती है। दसन लगा एक मन को मंगाएगा, मिसाल तौर इतों मंगा लेना साढ़े नाल सिटी पहली पहाड़ आती है, बिल्कुल बस वाले जो अभी देना तो खिलाफ ज्यादा वो उन्हें यही वेखना कि वजन किन्ना वा मानना या 20 किलो, उन्हें वेखना खिलार, बिल्कुल उन्हें 400 मंग लेना 500 मंग लेना, ठीक है। फिर इतों असं ट्रैवल करके ले जाना साढ़ा भी 200 रुपये का खर्चा है, असं मोटरसाइकिल से ले जा नहीं सकते, रक्षा ही यूज होना है, बिल्कुल कम से कम मन अगले 3000 रुपये का पैदा, इससे बेहतर है कि वो ज्यादा उठा ले, कम से कम भी 10 माह से आर्डर चुके, ये कड़ा खराब होने वाली चीज है, बिल्कुल ऐसे ही है, स्टॉक है सब हूँ इन्होंने दिनों करेगा, आ 2 महीने बाद लोगों ने जो ये 3500 भरना असर लभना वा तो फिर उन्होंने चंगा नहीं कि किसी जगह से स्टॉक कर लिया जाए, बिल्कुल ऐसे ही है जी। बाकी प्रोटीन का लूसन वो सबको पता है, लूसन के जिनसे फ़ायदे हैं वो सबको पता है, क्योंकि ड्राई जो सा चारा है उससे जानवरों को बीमारी वगैरह बहुत ही कम लगती है, ये खाते भी जानवर 1 किलो 1.25 किलो, हाँ जी, उसके बाद क्योंकि किलो इतना बड़ा हो जाता है, बिल्कुल ऐसे ही है। एक यहाँ पे एक और सवाल है, किसी दोस्त ने पूछा था कि अभी गर्मियाँ चल रही हैं, गर्मियों के अंदर लूसन देना कैसा है? लूसन जो गर्मी है असं गर्मी के गर्म खुराक नहीं खाते, करेले कि शौक ना खाए जाते सुबह नाला है, बिल्कुल गर्म ही है ना जी, ऐसे ही है गर्म चीज़ है, जो लूसन है जानवर जो अस गर्म खुवाने पे पानी नाल पींदा पे, बिल्कुल ठीक है, आखिर उन्होंने भी तो गर्म खाता पे गर्म चीज़ वो अंदर भी कलेजा फड़कता, फिर वो भी ठंडे पानी वाल जाता, थोड़ा जहा आटा पा लो पानी पे, बिल्कुल आटा नहीं खुशक पा सकते, शक्कर वाला पानी दे दो, गुड़ वाला दे दो, हाँ गुड़ वाला शक्कर वाला पानी, लेकिन दो जानवर एक तो ज्यादा पी जाता वा, दूजा इतने जो पानी तुम सादा भरया आए नमक अजक मौसम मोटे सूट दो, क्योंकि जानवर ने पसीना तो ऐ सुटना नहीं, उन्होंने कहना पसीना आता सर, लिहाजा गर्मी के जानवर को खुश रखना मशरूबात ही गुड़ वाला पानी है आटे वाला पानी, ठीक हो गया। हनुमान भाई हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, बाकी जो भी दोस्त कोई सवाल पूछना चाह रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स खुला है, आप जो मर्जी सवाल वगैरह पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके सवालों के हम ज़रूर जवाब देंगे। और मेरा और हनुमान भाई का नंबर आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर चल रहा होगा, व्हाट्सअप कॉल दो नहीं है, और लोकेशन हमारी साहिवाल सिटी है, फोन वाली गल आदमी करनी सी मेरे भाई, नहीं वो रहने एक मिनट कर लें, पता की है मैनू कई दोस्त कॉल करते हैं और इतराज़ करते हैं कि तुम फोन अटेंड नहीं करते भाई जान, दोपहरे जोहर तो बाद रात सुबह फजर तक मैं फोन अवेलेबल हाँ, अच्छा सुबह जोहर तो पहले ना मैं फोन अटेंड नहीं करता,
ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਚੁੱਕਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਜੋ ਕਰ ਦੇਣ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲੈ ਹਾਂ ਉਮੇਰ ਭਾਈ ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਵੇਰ ਜਲਦੀ ਉੱਠ ਜਾਂਦੇ ਸੁਭਾ ਭਾਈ ਜਨ ਫਜਰ ਤੱਕ ਜਾਗ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ ਕੇ ਮੈਂ ਸੋਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਮੁੜਦਾ ठीक हो गया ले जी ये नुमान भाई है गिला था जो था आप लोगों से कर रहे हैं बाहर ज्यादा बंदे ने उनका टाइम साढ़े टाइम तो हट गया बिल्कुल बाकी यार अगर नुमान भाई से रब्ता ना हो सके तो आप मेरे से कर लें नंबर दोनों ही स्क्रीन के ऊपर चल रहे होंगे तो हम इजाज़त चाहते हैं तो मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में अपनी दुआ में याद रखिएगा टेक केयर अल्लाह हाफिज़।